Number one, most advanced gymnosperm belongs to. Advanced gymnosperms present are the needles के अंदर जिसमें ephedra और natum आता है और वो ज्यादा resemblance रखती हैं angiosperm के साथ. Question number two, which of the following is called father of forest? तो sequoia and metasequoia इनको जो है वो father of forest कहा जाते हैं. Correct answer है option three. Question number three, zoidogamy takes place in. तो zoidogamy जो है वो lower gymnosperm के अंदर होती है. Correct answer है option one. और इसी तरह जो higher gymnosperm है इनके अंदर siphonogamy होती है. तो ये चीज आपने mind में रखनी है. Question number four, all gymnosperms are. तो जितने भी gymnospermic plant हैं वो सारे heterosporous हैं, arborescent हैं यानी woody plant हैं और seeded plant हैं. Correct answer बनेगा option 4. All of the above are true regarding gymnosperm. Question number 5. Gymnosperm plant leg. तो gymnosperm के अंदर जो xylem होता है उसमें vessels absent होती हैं और phloem के अंदर companion cells absent होती हैं और इसी तरह उनके अंदर चूंकि ovary absent होती है तो fruit भी इनके अंदर absent होती हैं. तो correct answer जो बनेगा वो option 4 है. All of the above are absent in gymnosperm. Question number 6. Gymnospermic plant do not produce fruit because they do not have. तो gymnospermic plant के अंदर fruit नहीं बनता क्योंकि उनके अंदर ovary जो है वो absent होती है. Correct answer है option 1. Question number 7. Ovule is morphologically equivalent to. तो ये MCQs last time exam में आया था और ovule जो है वो morphologically equivalent है megasporangium के. Correct answer है option 2. Question number 8. Cone in gymnospermic plant are. तो gymnospermic plant के अंदर जो cones होती हैं वो unisexual होती हैं, mean different plant पर जो है वो present होती हैं male और female cone. तो correct answer जो है वो option 2 है. Question number 9. Double fertilization and triple fusion are the characteristic of. तो double fertilization और triple fusion जो है वो angiosperm का characteristic feature है. Correct answer है option 4. Question number 10. In which of the following character angiosperm resembles gymnosperm? So angiosperm or gymnosperm ke agar resemblance dekhen to dono ke andar ovule ki presence hai. Correct answer jo hai wo option 1 hai. Both gymnosperm and angiosperm they have ovule. Aur is space pe inhe naam dete hain spermatophyte ka. Question number 11. Ovule are naked in gymnosperm because. तो gymnosperm के अंदर जो ovule हैं वो naked होती हैं. Why? Because true carpels are absent. तो carpel जब नहीं होगी तो ovule ही present नहीं होगा. तो correct answer जो है वो ovule present होगा लेकिन naked होगा. तो correct answer जो है वो option 2 है. Due to absence of carpel and especially ovary, ovules are naked. Question number 12. Which character most differentiate angiosperm from gymnosperm? So, which character ki base pe hum angiosperm ko easily differentiate kar sakte hain gymnosperm se? So, iska jo correct answer hai wo hai option 3. Jo angiosperm hai unke andar seed jo hai wo fruit ke andar enclosed hote hain jabki fruit gymnosperm ke andar absent hota hai. Question number 13. Gametophyte embedded in sporophyte in case of. तो spermatophyte जिसमें gymnosperm और angiosperm आते हैं दोनों के अंदर gametophyte जो है वो partially embedded होती है sporophyte में. तो correct answer है option 4. Question number 14. Eggs do not occur in archegonia in case of. तो angiosperm के अंदर जो eggs है वो archegonia के अंदर present नहीं होते. क्यों? क्योंकि archegonia और anthridia दोनों absent होते हैं angiosperm में. Question number 15. Anthridia and archegonia are absent in. तो anthridia और archegonia दोनों absent है angiosperm में और जो gymnosperm है इनके अंदर archegonia present होती है और anthridia जो है वो absent होते हैं. इसके बाद है question number 16. Ovule absent in. ओव्यूल जो है वो ट्रिडोफाइट्स के अंदर एब्सेंट होता है जबकि जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म दोनों के अंदर ओव्यूल प्रेजेंट होता है. क्वेश्चन नंबर 17. एफिड्राइन इज ऑब्टेन फ्रॉम. तो एफिड्राइन एक स्पेसिफिक ड्रग है जो कि
एफिड्रा से जो है वो ऑब्टेन की जाती है, और एफिड्रा का आर्डर है नीटेल, और ये एक जिम्नोस्पर्म एक प्लांट है, बल्कि एक किस्म की ये श्रब है। क्वेश्चन नंबर 18, इन जिम्नोस्पर्म द पोलिनेशन इज, तो जिम्नोस्पर्म के अंदर जो पोलिनेशन है वो माइक्रोपाइलर होती है, और इसको नाम देते हैं एनिमोफाइली। तो एनिमोफाइली पोलिनेशन जो है वो इंसेक्ट्स वेंड के थ्रू जो पोलिनेशन होती है उसको नाम देते हैं एनिमोफाइली का, और ये जिम्नोस्पर्म के अंदर होती है। क्वेश्चन नंबर 19, रीजन टारपेंटाइन इज ऑब्टेन फ्रॉम, तो टारपेंटाइन ऑब्टेन होती है पाइनस से, करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन वन है। क्वेश्चन नंबर 20, विच ग्रुप इज लार्जेस्ट इन जिम्नोस्पर्म, तो जिम्नोस्पर्म का जो लार्जेस्ट आर्डर है या लार्जेस्ट ग्रुप जो है उसका नाम है कोनीफेरल। तो ये आपने चीजें माइंड में रखनी है, जिम्नोस्पर्म का एडवांस्ड आर्डर है नीटेल, जबकि जो लार्जेस्ट आर्डर है वो कोनीफेरल है। तो ये दो चीजें आपने माइंड में रखनी है। क्वेश्चन नंबर 21, स्पोर बियरिंग ट्रेकियोफाइट्स आर, तो स्पोर बियरिंग ट्रेकियोफाइट्स के अंदर ट्रिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म तीनों आते हैं, तो करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन फोर है। क्वेश्चन नंबर 22, विच ऑफ द फॉलोइंग जिम्नोस्पर्मिक आर्डर रिसेम्बल्स विद एंजियोस्पर्म, तो नीटेल जो है वो एंजियोस्पर्म से रिसेम्बलेंस रखता है, क्योंकि इसके अंदर आर्चिगोनिया और एंथ्रीडिया दोनों जो है वो एब्सेंट होते हैं, तो करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन थ्री है। क्वेश्चन नंबर 23, लिविंग फॉसिल इज साइकस, जिंगो, सिलोटम, ऑल ऑफ द अबव, तो ये तीनों जो है वो लिविंग फॉसिल में आती हैं, करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन फोर होगा, लेकिन इनमें जो मेन प्रोमिनेंट लिविंग फॉसिल है वो जिंगो है। क्वेश्चन नंबर 24, हेट्रोस्पोरस आर्चिगोनिएट इज नेम फॉर, तो हेट्रोस्पोरस आर्चिगोनिएट जो है वो जिम्नोस्पर्म को कहते हैं कि इनके अंदर आर्चिगोनिया भी प्रेजेंट होता है और ये सारे हेट्रोस्पोरस हैं, करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर 25, डबल फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस इन, तो डबल फर्टिलाइजेशन जो है वो एंजियोस्पर्म के अंदर होती है, जिसकी वजह से जो है वो जाइगोट और इसके साथ साथ ट्रिप्लाइड न्यूक्लियस जिसे एंडोस्पर्म कहते हैं वो बनता है। क्वेश्चन नंबर 26, सिकोइया बिलोंग्स टू विच आर्डर, तो सिकोइया एंड मेटा सिकोइया इन दोनों का आर्डर है कोनीफेरल, करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री। क्वेश्चन नंबर 27, विच ऑफ द फॉलोइंग आर एब्सेंट इन ग्रुप जिम्नोस्पर्म, तो जिम्नोस्पर्म के अंदर ट्रीज भी हैं, श्रब्स भी हैं, लियानास भी हैं, लियाना एक तरह की वुडी क्लिम्बर्स होती हैं जो कि जिम्नोस्पर्म्स में प्रेजेंट है, और लेकिन जो हर्ब्स हैं ये जिम्नोस्पर्म्स के अंदर एब्सेंट होती हैं, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28, विच प्लांट ग्रुप इज एक्सक्लूसिवली पेरिनियल, तो जिम्नोस्पर्मिक प्लांट सारे एक्सक्लूसिवली पेरिनियल हैं, करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन थ्री है। क्वेश्चन नंबर 29, इन जिंगोइल्स द मेल गैमेट्स आर, तो जिंगोइल्स जो है वो हायर जिम्नोस्पर्म से बिलोंग करता है, और इसके जो मेल गैमेट्स हैं वो मोटाइल हैं, जबकि लोअर जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स जो हैं उनके मेल गैमेट्स नॉन मोटाइल होते हैं, तो ये चीज़ें अपने माइंड में रखनी है। क्वेश्चन नंबर 30, मेल गैमेट्स ऑफ साइकस विच इज लार्जेस्ट इन प्लांट किंगडम इज, तो साइकस का जो मेल गैमेट है वो प्लांट किंगडम के अंदर लार्जेस्ट मेल गैमेट है, और ये मल्टी सीलिएट है, यानी इसमें जो है वो मल्टीपल सीलिया जो है वो प्रेजेंट होते हैं, करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री। क्वेश्चन नंबर 31, द मोड ऑफ पोलिनेशन इन जिम्नोस्पर्म इज, तो जिम्नोस्पर्म के अंदर पोलिनेशन वेंड के थ्रू होती है, और इसको नाम देते हैं एनिमोफाइली का, करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन, और ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 32, विच ऑफ द फॉलोइंग आर्डर ऑफ जिम्नोस्पर्म इज टोटली एक्सटिंक्ट, तो जिम्नोस्पर्म का जो आर्डर है साइकेडोफिलिकेल, तो ये आर्डर टोटली एक्सटिंक्ट हो चुका है, करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन फोर है। क्वेश्चन नंबर 33, विच ऑफ द फॉलोइंग रिमेन अनचेंज्ड फॉर लास्ट मेनी मिलियन ईयर्स, तो जिंगो एक लिविंग फॉसिल है और पिछले काफी सालों से जो है ये
अनचेंज्ड रहा है. करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर. क्वेश्चन नंबर 34, ओव्यूल इन जिम्नोस्पर्म इज जनरली. तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. जिम्नोस्पर्म का जो ओव्यूल है उसकी टाइप पूछी गई है. ये आर्थोट्रोपस टाइप है और यूनिटैग्मिक है. करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर. आर्थोट्रोपस एंड यूनिटैग्मिक ओव्यूल इज प्रेजेंट इन जिम्नोस्पर्म. क्वेश्चन नंबर 35, लाइफ साइकिल ऑफ जिम्नोस्पर्म इज. तो जिम्नोस्पर्म का जो लाइफ साइकिल है ये डिप्लॉन्टिक है. करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री. क्वेश्चन नंबर 36, विच ऑफ द फॉलोइंग इज कॉमनली नोन एज चिलगोजा पाइन. तो पाइनस जिरार्डियाना को चिलगोजा पाइन कहा जाता है कॉमनली. करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री. क्वेश्चन नंबर 37, इफ द अप्लाइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन जिम्नोस्पर्म इज 12. तो क्रोमोसोम्स का अप्लाइड नंबर 12 है. व्हाट विल बी द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इन इट्स रूट. तो इसकी रूट जो है वो एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है. अगर हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 12 है तो डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 24 होना चाहिए. और एंडोस्पर्म जो जिम्नोस्पर्म का है ये आपने माइंड में रखना है, ये हैप्लॉइड होता है. जो एंजियोस्पर्म का एंडोस्पर्म है वो ट्रिप्लॉइड होता है, लेकिन जो जिम्नोस्पर्म का एंडोस्पर्म है वो हैप्लॉइड होता है. तो अगर हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 12 हैं तो रूट के अंदर 24 क्रोमोसोम्स होंगे, क्योंकि रूट एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है. जबकि एंडोस्पर्म चूंकि हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है तो इसके अंदर जो क्रोमोसोम्स होंगे वो 12 ही होंगे. तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन थ्री. क्वेश्चन नंबर 38, द जिम्नोस्पर्म रिसेम्बल्स विद एंजियोस्पर्म इन हैविंग. तो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के अंदर जो रिसेम्बलेंस है उसकी बड़ी वजह ये है कि दोनों के अंदर सीड प्रेजेंट है, दोनों स्पर्मेटोफाइट्स हैं, सीड बेयरिंग प्लांट्स हैं. करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री. क्वेश्चन नंबर 39, इन साइकस द माइक्रोस्पोरेंजिया आर बॉर्न ऑन विच साइड ऑफ माइक्रोस्पोरोफिल. तो साइकस के अंदर जो माइक्रोस्पोरेंजिया है वो माइक्रोस्पोरोफिल की लोअर साइड या एबॉक्सियल साइड, एबॉक्सियल लोअर साइड को कहते हैं, तो एबॉक्सियल साइड पे प्रेजेंट होते हैं. करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू. क्वेश्चन नंबर 40, वेसल्स कंपेनियन सेल्स आर फाउंड इन. तो जाइलियम के अंदर वेसल्स और फ्लोएम के अंदर कंपेनियन सेल्स प्रेजेंट होते हैं एंजियोस्पर्म के अंदर, जबकि जिम्नोस्पर्म के अंदर वेसल्स में जो है वो सॉरी जाइलियम में वेसल्स और फ्लोएम में कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होते हैं. क्वेश्चन नंबर 41, फ्रूट्स आर नॉट फॉर्म्ड इन जिम्नोस्पर्म बिकॉज. तो फ्रूट्स जो है वो नहीं बनते क्योंकि ओवरी एब्सेंट होती है जिम्नोस्पर्म के अंदर. करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर. क्वेश्चन नंबर 42, विच वन हैज मैक्सिमम पावर ऑफ एडेप्टेशन. तो गिवन ऑप्शन में ब्रायोफाइटा में, ट्रिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में मोस्ट एडवांस जो है वो जिम्नोस्पर्म है और इनके अंदर मैक्सिमम पावर ऑफ एडेप्टेशन होती है. क्वेश्चन नंबर 43, जिम्नोस्पर्म डिफर फ्रॉम द ट्रिडोफाइट्स इन हैविंग. तो जिम्नोस्पर्म और ट्रिडोफाइट्स के दरमियान जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि जो जिम्नोस्पर्म है उनके अंदर ओव्यूल प्रेजेंट है, जबकि ट्रिडोफाइट के अंदर ओव्यूल एब्सेंट होता है. क्वेश्चन नंबर 44, मोस्ट जिम्नोस्पर्म आर. तो जितने भी जिम्नोस्पर्म्स हैं उनके अंदर आर्चिगोनिया प्रेजेंट होती है, लेकिन एंथ्रीडिया जो है वो एब्सेंट होती है. और एक्सेप्शनली जो एफिड्रा है ये एक ऐसा जिम्नोस्पर्म है जिसके अंदर आर्चिगोनिया भी एब्सेंट होती है. तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री. ये चीज़ आपने माइंड में रखनी है कि जो जिम्नोस्पर्म है उनमें आर्चिगोनिया होती है लेकिन एंथ्रीडिया नहीं होती, लेकिन जो एंजियोस्पर्म है उनमें आर्चिगोनिया और एंथ्रीडिया दोनों एब्सेंट होते हैं. क्वेश्चन नंबर 45, द एंडोस्पर्म ऑफ अ जिम्नोस्पर्म रिप्रेजेंट. तो जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म है, एक चीज तो आपने ये माइंड में रखनी है कि ये एक हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है और ये फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, इट इज फॉर्म्ड बिफोर फर्टिलाइजेशन. तो एंजियोस्पर्म के अंदर जो एंडोस्पर्म था वो फर्टिलाइजेशन के बाद बनता था और ट्रिप्लॉइड था, लेकिन जिम्नोस्पर्म का एंडोस्पर्म जो है वो हैप्लॉइड है, फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है और ये गैमेटोफाइटिक टिश्यू को रिप्रेजेंट करता है. तो करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन वन है.